हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। आज हम खोल के देखेंगे एक हैंड ग्राइंडर कि क्या होता है इसके अंदर और ये अंदर से कैसा दिखता है। तो चलिए खोल के देखते हैं एक हैंड ग्राइंडर। लेट्स ओपन। तो देखा दोस्तों आपने क्या होता है एक ग्राइंडर के अंदर, वो अंदर से कैसा दिखता है। एक छोटी सी रिक्वेस्ट जो कि मैं आपसे हमेशा करता हूँ, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ, फैमिली फ्रेंड्स के साथ, सबके साथ शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। साथ ही साथ यह भी कमेंट कीजिएगा कि आप किस चीज़ को खोल के देखना चाहते हैं। थैंक यू।